ଲେବରନ୍ ମଝିଟେ ମୁଁ ସ୍ୱାଦ କରୁଛି। ଏପଟେ ପଢ଼ିବା ଟ୍ୱେଲ୍ଥ କ୍ଲାସ୍ ଜୁଲୋଜିର କେତେଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏମ୍ ସି କ୍ୟୁ, ଓକେ। ଟ୍ୱେଲ୍ଥ କ୍ଲାସ୍ ଜୁଲୋଜିର କେତେଟା ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଚଏସ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେଖିବା ଯେଉଁଟାକି ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହେବ। ଆଉ ଚାପ୍ଟର ହେଉଛି ଇମ୍ୟୁନିଟି, ଓକେ। ଚାପ୍ଟର ହେଉଛି ଇମ୍ୟୁନିଟି, ଆଉ ଏହାର ପୂର୍ବ ଚାପ୍ଟର ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଅଲରେଡ଼ି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହୋଇସାରିଛି। ଯଦି ତୁମେ ଚାହୁଁଛ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଦେନ୍ ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବ। ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଅଛି ଏକ୍ଜାମ୍ ସିଲେକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍ ଟ୍ୱେଲ୍ଥ ଜୁଲୋଜି ବୋଲିକି, ଓକେ। ସେଠି ତୁମେ ଫିଜିକ୍ସ କେମିଷ୍ଟ୍ରି ମଧ୍ୟ ସିଲେକ୍ସନ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପାଇପାରିବ। ତ ଏଠି ଇମ୍ୟୁନିଟି ଚାପ୍ଟର କେତେଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏମ୍ ସି କ୍ୟୁ ଦେଖିବା। ଦେଖ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଚୁଜ୍ ଦ ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍, ଓକେ। ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍। ତେବେ ଏଠି ଚାରିଟା ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ଦିଆହେଇଛି, ଓକେ। ଆଇ ଜି ଏ ମାନେ କ'ଣ? ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ ଏ, ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ ଡି, ଆଇ ଜି ଇ, ତାପରେ ଆଇ ଜି ଏମ୍, ଓକେ। ତ ଚାରିଟା ଦିଆହେଇଛି, ତ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ କି, ଓକେ। ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍, ଏଇଟା ତୁମେ ଥିଓରି ପାର୍ଟରେ ପଢ଼ୁଥିବ। ସୋ ଏଠି ଡି ଅପ୍ସନ୍ ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ଆଇ ଜି ଏମ୍। ଏଇ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ଟା ଅର୍ ଏଇ ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ଟା ହେଉଛି ସବୁଠୁ ବଡ଼, ଓକେ, ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ। ସୋ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ମନେ ରଖିବ। ତାପରେ ଦେଖ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର୍ ଟୁ, ଡେସ୍ ଇଜ୍ ଇନଭଲ୍ଭ ଇନ୍ ଦ ଡିଫେନ୍ସ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ ଦ ବଡି, ଓକେ। ଡେସ୍ ଇଜ୍ ଇନଭଲ୍ଭ ଇନ୍ ଦ ଡିଫେନ୍ସ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ ଦ ବଡି। ଡିଫେନ୍ସ ସିଷ୍ଟମ୍ ମାନେ କ'ଣ? ଆମର ଯେଉଁ ଡିଫେନ୍ସ ସିଷ୍ଟମ୍ ରହିଛି ଆମର ବଡ଼ିରେ, ରୋଗ ପ୍ରତିରୋଧକ ଶକ୍ତି ଯାହା କହୁଛୁ ଆମେ ଓଡ଼ିଆରେ, ଓକେ। ତେବେ ସେଥିରେ କିଏ ମାନେ ଇନଭଲ୍ଭ ହେଉଛନ୍ତି? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦେଇଛି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି ନ୍ୟୁଟ୍ରୋଫିଲ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି ମାଇକ୍ରୋଫେଜେସ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଅଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍, ଓକେ। ତେବେ ତିନିଟା ଇନଭଲ୍ଭ ହୋଇଥାନ୍ତି ଆମର ଡିଫେନ୍ସ ସିଷ୍ଟମ୍ରେ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଲେଖିବା ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଅଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍, ଓକେ। ଏଇଟା ମନେ ରଖିବ। କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର୍ ଟୁର କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଅଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍, ଓକେ। ତିନିଟା ସେଠି ଇନଭଲ୍ଭ ହୋଇଥାନ୍ତି ଆମର ଡିଫେନ୍ସ ସିଷ୍ଟମ୍ରେ। ତାପରେ ଦେଖ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର୍ ଥ୍ରୀ, ଇନ୍ ବର୍ଡ଼ସ୍ ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ ମେଚର୍ ଇନ୍ ଡେସ୍, ଓକେ। ତେବେ ବର୍ଡ଼ସ୍ରେ ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ କାହିଁରେ ମେଚର୍ ହୋଇଥାନ୍ତି? ଏଇଟା ହେଉଛି ଓଡ଼ିଆ ମିନିଂ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦେଇଛି ଥାଇରଏଡ୍ ଗ୍ଲାଣ୍ଡ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି ବୋନ୍ ମ୍ୟାରୋ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି ଫ୍ରିନ୍ ଗ୍ଲାଣ୍ଡ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଦେଇଛି ବୁର୍ସା ଅଫ୍ ଫେବ୍ରିସି। ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ବୁର୍ସା ଅଫ୍ ଫେବ୍ରିସି। ଏଇଟା ମନେ ରଖିବ, ଓକେ। ଅପ୍ସନ୍ ଚାରିଟା ଅପ୍ସନ୍ ଦିଆହେଇଛି, ତ ମନେ ରଖିବାର ସୁବିଧା ହେବ। ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେଉଛି ବୁର୍ସା ଅଫ୍ ଫେବ୍ରିସି, ଏଇଟା ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍। ଏଇଥିରେ ହିଁ ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ ମ୍ୟାଚର୍ ହୋଇଥାନ୍ତି ଇନ୍ ବାର୍ଡ଼ସ୍ରେ, ଓକେ। ବାର୍ଡ଼ସ୍ରେ ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ ବୁର୍ସା ଅଫ୍ ଫେବ୍ରିସିରେ ମ୍ୟାଚର୍ ହୋଇଥାନ୍ତି। ତାପରେ ଅପ୍ସନ୍ ସରି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର୍ ଫୋର୍ ଦେଖ, ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟ ସ୍ମଲ୍ ପକ୍ସ ୱାଜ୍ ଡେଭଲପ୍ଡ ବାଇ ଡେସ୍, ଓକେ। ତେବେ ସ୍ମଲ୍ ପକ୍ସ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଡିଜିଜ୍, ତୁମେ ଜାଣିଥିବ। ସ୍ମଲ୍ ପକ୍ସ ମାନେ କ'ଣ? ବସନ୍ତ ରୋଗ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଏ ସ୍ମଲ୍ ପକ୍ସର ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ କିଏ ଡେଭଲପ୍ କରିଛନ୍ତି, ଓକେ? କିଏ ଡେଭଲପ୍ କରିଥିଲେ? ସିଏ ହେଉଛନ୍ତି, ତୁମେ ଜାଣିଥିବ, ବସନ୍ତ ରୋଗର ଟୀକା କିଏ ଇନଭେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ ଓଡ଼ିଆରେ ମଧ୍ୟ ପଢ଼ିଥିବ, ଆଉ ତାଙ୍କେ ହେଉଛନ୍ତି ଏଡୱାର୍ଡ ଜେନର, ଓକେ। ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଏଇଟା, ଗୋଟେ ଜେନେରାଲ୍ ନଲେଜ୍ ବି, ଓକେ। ସ୍ମଲ୍ ପକ୍ସ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ ଯେଉଁ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇଛି ସେଇଟା ହେଇଛି ଏଡୱାର୍ଡ ଜେନରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା, ଓକେ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ଏଡୱାର୍ଡ ଜେନର, ମନେ ରଖିବ। ତାପରେ ଅପ୍ସନ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର୍ ଫାଇଭ୍ ଦେଖ, ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ସ ଆର୍ ଡେସ୍, ଓକେ। ଏଠି ମଧ୍ୟ ମୁଁ କହିଥିଲି ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ କ'ଣ? ଗୋଟେ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍। ତ ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ ସାର୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍, ଓକେ। ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦେଇଛି ଆଣ୍ଟିଜେନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି ଆଣ୍ଟିବୋଟିକ୍ସ, ତାପରେ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଦେଇଛି ଆଣ୍ଟିସେରମ୍, ଓକେ। ତ ଦେଖ ଏଠି କନଫ୍ୟୁଜ୍ ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରିବ, ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ ଆଣ୍ଟିବାୟୋଟିକ୍ସ, ଓକେ। ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ ଆଉ ଆଣ୍ଟିବାୟୋଟିକ୍ସ, ତ କନଫ୍ୟୁଜ୍ ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରିବ। ତ ଭଲସେ ଧ୍ୟାନ ଦେବ ଏଠି, ଇମ୍ୟୁନୋଗ୍ଲୋବିନ୍ ସାର୍ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ଓକେ। ତାପରେ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଦେଖ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର୍ ସିକ୍ସ, ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ ଇନ୍ ଆୱାର ବଡ଼ିଜ୍ ଆର୍ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଲିପୋପ୍ରୋଟିନ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଷ୍ଟେରଏଡ଼, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି ପ୍ରୋଷ୍ଟାଗ୍ଲାଣ୍ଡିନ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଦେଇଛି ଗ୍ଲାଇକୋପ୍ରୋଟିନ୍ସ, ଓକେ। ଆମର ଯେଉଁ ବଡ଼ିରେ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ ମାନେ ରହୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ହେଉଛନ୍ତି କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଗ୍ଲାଇକୋପ୍ରୋଟିନ୍ସ, ଓକେ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ ଆମର ଯେଉଁ ବଡ଼ିରେ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନେ ହେଉଛନ୍ତି କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଗ୍ଲାଇକୋପ୍ରୋଟିନ୍ସ, ଓକେ। ଏଇଟା ମନେ ରଖିବ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍। ତାପରେ ଦେଖ ସେଭେନ, ଏଚ୍ ଆଇ ଭି ଦ୍ୟାଟ୍ କଜେସ୍ ଏଡ୍ସ ଫର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟାର୍ଟସ୍ ଡେଷ୍ଟ୍ରଏ, ଓକେ। ଏଚ୍ ଆଇ ଭି ମାନେ କ'ଣ? ହ୍ୟୁମାନ୍ ଇମ୍ୟୁନୋ ଭାଇରସ୍, ଓକେ। ଏଚ୍ ଆଇ ଭିର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି, ତୁମେ ଜାଣିଥିବ, ଆଉ ଏଡ୍ସର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଏକ୍ୱାର୍ଡ ଇମ୍ୟୁନ୍ୟୁ ଡେଫିସିଏନ୍ସି ସିଣ୍ଡ୍ରୋମ୍, ଓକେ। ତେବେ ଏଡ୍ସ ଯେଉଁ ଡିଜିଜ୍ ହେଉଛି ଆଉ ସେଇଟା କାହା ଦ୍ୱାରା ହୁଏ? ଏଚ୍ ଆଇ ଭି ଭାଇରସ୍ ଦ୍ୱାରା ହୁଏ, ଓକେ। ତେବେ ଏଚ୍ ଆଇ ଭି ଭାଇରସ୍ ଦ୍ୱାରା ଯେଉଁ ଏଡ୍ସ ରୋଗ ହେଉଛି ସେଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ କାହାକୁ ଡେଷ୍ଟ୍ରୟ କରିଥାନ୍ତି? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦେଇଛି ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି ଲ୍ୟୁକୋସାଇଟ୍ସ, ତାପରେ ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି ଥ୍ରୋମ୍ବୋସାଇଟ୍ସ, ଓକେ। ଆଉ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଦେଇଛି ହେଲ୍ପର୍ ଟି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସ। ତ ହେଲ୍ପର୍ ଟି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସକୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏଇ ଭାଇରସ୍ଟା ଡେଷ୍ଟ୍ରୟ କରିଥାଏ ଏଡ୍ସ ରୋଗରେ, ଓକେ। ଏଡ୍ସ ଯେଉଁ ଡିଜିଜ୍ ହୋଇଥାଏ ସେଥିରେ ଏଚ୍ ଆଇ ଭି ଭାଇରସ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମକୁ ଡେଷ୍ଟ୍ରୟ କରିଥାଏ କାହିଁର? ହେଲ୍ପର୍ ଟି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ସକୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଡେଷ୍ଟ୍ରୟ କରିଥାଏ, ଓକେ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେଉଛି କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍, ଏଇଟା ମନେ ରଖିବ। ଆଉ ଏଇଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ବି,
ओके जो जोटा मुझे राउंड कर देखे सीटा हूँ इम्पोर्टेंट ताको टे अधिक ध्यान देव। तापर क्वेश्चन नंबर 8 देख, एड्स इज कॉज्ड बाय एचआईवी दैट प्रिंसिपली इनफेक्ट्स टी लिम्फोसाइट्स। ओके यहाँ अलरेडी आम ये सेम क्वेश्चन टा ओके सेम अच्छे रिलेटेड क्वेश्चन आउ बुले अच्छे, एड्स इज कॉज्ड बाय एचआईवी दैट प्रिंसिपली इनफेक्ट्स। ओके ये फर्स्ट कौन कहला डिस्ट्रॉय करने को स्टार्ट हे क्या फर्स्ट डिस्ट्रॉय करने को स्टार्ट हम बोली कहुई, तो सहीटा को लिखिदे हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स। ओके आउ ये प्रिंसिपाली इनफेक्ट्स बोली कहुई माने प्रिंसिपाली फर्स्ट क्या इनफेक्ट कर तार अलग मीनिंग खाली कहुई। ओके सॉरी मीनिंग सेम अच्छे सेम अच्छे बट तार वर्ड्स डिफरेंट अच्छे। ओके तो प्रिंसिपाली इनफेक्ट्स मीन्स फर्स्ट ताको क्या इनफेक्ट करता है टी लिम्फोसाइट्स को, तो ऑप्शन सी का ठीक हम। ओके क्वेश्चन नंबर 9 यहाँ हूँ इम्पोर्टेंट, शॉर्ट लिव्ड इम्यूनिटी एक्वायर्ड फ्रॉम मदर टू फोइटस एक्रॉस प्लासेंटा और थ्रो मदर्स मिल्क टू द इन्फेंट्स इज कैटेगराइज्ड एज। ऑप्शन ए देछि एक्टिव इम्यूनिटी, ऑप्शन बी देछि पैसिव इम्यूनिटी, सेलुलर इम्यूनिटी, इननेट इम्यूनिटी। ओके तबे जो आमर शॉर्ट लिव्ड इम्यूनिटी गोटे आसी थाए ओके आम मदर टू आसी थाए छुआ भितर आसीबो ओके गोटे शॉर्ट लिव्ड इम्यूनिटी तबे सही इम्यूनिटी को कहीं कैटेगोराइज कराई माने तार ना कौन इननेट इम्यूनिटी हूँ करेक्ट आंसर। ओके ऑप्शन डी हूँ करेक्ट आंसर इननेट इम्यूनिटी। तो क्वेश्चन बुझे ये आमर जो शॉर्ट लिव्ड इम्यूनिटी थाए आमर ओके एक्वायर्ड फ्रॉम मदर मदर टू जो आम शॉर्ट लिव्ड इम्यूनिटी आए जोटा मिल्क क्षीर में जोटा थाए माँ क्षीर में ओके फोइटस एक्रॉस प्लासेंटा प्लासेंटा द्वारा से आसे आम भितर और थ्रो मदर्स मिल्क। ओके मदर्स मिल्क द्वारा मुझे आसे क्षीर द्वारा आसे टू द इनफेंट्स इनफेंट्स मैंने छोट छुआ। ओके तो से छुआ भितर जो इम्यूनिटीटा आसे ओके इम्यूनिटी मैंने कौन से रोग प्रतिरोधक शक्ति जो आसे कौन कह जाए इननेट इम्यूनिटी कह जाए, ऑप्शन डी हूँ करेक्ट आंसर। ओके तापर देखिबो क्वेश्चन नंबर 10 एटा मध्ये इम्पोर्टेंट, क्वेश्चन नंबर 10 भी इम्पोर्टेंट, एक्टिव इम्यूनिटी मीन्स कौन। ओके तो ये गोटे वर्ड्स रहा एक्टिव इम्यूनिटी, एक्टिव इम्यूनिटी माने कौन। ऑप्शन ए देछि रेजिस्टेंस डेवलप्ड बिफोर डिजीज। ओके आउ ऑप्शन बी देछि रेजिस्टेंस डेवलप्ड आफ्टर डिजीज। ऑप्शन सी देछि इंक्रीज हार्ट बीट। ऑप्शन डी देछि इंक्रीज फ्लो ऑफ ब्लड। ओके तबे एक्टिव इम्यूनिटी इम्यूनिटी वर्ड्स अच्छे माने ये दुटा ऑप्शन को जीव। ओके इम्यूनिटी माने कौन रोग प्रतिरोधक शक्ति सेटा, तो ओनली ये दुटा ऑप्शन को जीव रेजिस्टेंस वर्डटा रही है आउ इनक्रीज हार्ट बीट एटा माने किछ नाही। ओके याको नेग्लेक्ट करिवो दुटा ऑप्शन को, सो ऑप्शन ए रेजिस्टेंस डेवलप्ड बिफोर डिजीज माने आम देह जो रेजिस्टेंसटा डेवलप हो बिफोर डिजीज माने कौन रोग आसवा पूर्व जो रेजिस्टेंसटा हे ताको एक्टिव इम्यूनिटी कह जा नुह। ओके आफ्टर डिजीज मैंने रोग पर जो रेजिस्टेंसटा आम बॉडी रे डेवलप होता है कहुए एक्टिव इम्यूनिटी। ओके ऑप्शन बी हो जाता करेक्ट आंसर आफ्टर डिजीज। ओके आफ्टर रोग है जो रेजिस्टेंसटा डेवलप हुए आम बॉडी रे कहुए एक्टिव इम्यूनिटी बोल। देख क्वेश्चन नंबर 11 ओके क्वेश्चन नंबर 10 टा इम्पोर्टेंट मन रखे। क्वेश्चन नंबर 11 सेंसिटिविटी टू एनी एलर्जन इज रिलेटेड टू डेथ। ओके सो एटी फर्स्ट जानक पड़ो एलर्जन माने कौन, एलर्जन माने कौन होची कौन एलर्जिक रिएक्शन, एलर्जिक रिएक्शन को एलर्जन बोली कहा जाए। तबे सेंसिटिविटी टू एनी एलर्जन इज रिलेटेड टू फर्स्ट देसी डेविएशन फ्रॉम द प्रोसेस ऑफ इम्यूनिटी। ओके एटा होची कौन इम्यूनिटी गोटे डिसऑर्डर, एलर्जन मध्ये होची एलर्जिक रिएक्शन। ओके आईटा कौन इम्यूनिटी गोटे डिसऑर्डर आउ फर्स्ट सेंटेंस रे होची इम्यूनिटी वर्ड्सटा, सो फर्स्टटा ही हम। ओके तुम्हें यही मैच कर पार बट सब ही डिपेंड करके रही। ओके तर मीनिंग को मत जीव सो ऑप्शन बी देछि एज ऑफ द पर्सन। ओके ऑप्शन सी देछि एटिंग हैबिट। ओके ऑप्शन डी देछि रेज इन एनवायरमेंटल टेम्परेचर। ओके तो ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर सेंसिटिविटी टू एनी एलर्जन इज रिलेटेड टू डेविएशन ऑफ इम्यूनिटी। ओके डेविएशन फ्रॉम द प्रोसेस ऑफ इम्यूनिटी, इम्यूनिटी गोटे डिसऑर्डर होची एलर्जन दैट इज एलर्जिक रिएक्शन। ओके तो फर्स्ट ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर। तापर 12 नंबर देख इंटरफेरन्स आर डैश। ओके इंटरफेरन्स आर एंटीवायरल प्रोटीन्स। ओके ये मन रखे कि ना सिंपल अच्छे क्वेश्चन नंबर 12 टा बुझे कि ना इंटरफेरन्स आर एंटीवायरल प्रोटीन्स माने इंटरफेरन्स माने कौन से एंटीवायरल प्रोटीन्स ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर आउ बाकी तीन टा ऑप्शन को ध्यान दियो ना। ओके तापर देख क्वेश्चन नंबर 13 पैसिव इम्यूनिटी वाज डिस्कवर्ड बाय डैश। ओके
पैसिव इम्यूनिटी कहा द्वारा डिस्कवर है जी? ऑप्शन डी हो जी करेक्ट आंसर, इमिल वन बेहरिंग। ओके इमिल वन बेहरिंग तांके पैसिव इम्यूनिटी डिस्कवर करथिले। ओके तो ऑप्शन डी हो जी करेक्ट आंसर, एटा मन रखिबो आउ इट जनरल नॉलेज भी। ओके डिस्कवर्ड इन्वेंशन एटा कोन जनरल नॉलेज तो सिंपल मन रखिबो, किंतु एग्जाम रे आसर चांसेस एटा टी कम थाए। बट देखो क्वेश्चन नंबर 14, एक्टिव इम्यूनिटी वाज स्टार्टेड बाय एडवर्ड जेनर। ओके एक्टिव इम्यूनिटी कहा द्वारा स्टार्ट हेतिला, एडवर्ड जेनर। एक्टिव इम्यूनिटी माने कौन? आफ्टर डिजीज जो था रेजिस्टेंस डेवलप होता है। ओके आफ्टर डिजीज रेजिस्टेंस जो डेवलप होता है कौन कहे एक्टिव इम्यूनिटी आउसरा स्टार्ट हेतिला एडवर्ड जेनर को द्वारा। ऑप्शन ए हो करेक्ट आंसर। तापर क्वेश्चन नंबर 15 देख, एड्स वाज फर्स्ट रिपोर्टेड इन। ओके माने एड्स डिजीजटा फर्स्ट कू कंट्री रे रिपोर्ट कराइला, माने कोटी फर्स्ट बाहरी थिला। ओके एड्स डिजीजटा तो एड्स रोग बाहर थिला फर्स्ट यूएसए रे। ओके ऑप्शन ए रूसिया फ्रांस कौन कौन दे, ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर यूएसए। ओके तापर देखो क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 होची इंपोर्टेंट, बीसीजी वैक्सीन इज यूज अगेंस्ट डेस। ओके बीसीजी वैक्सीन कहा अगेंस्ट यूज करा जाए, टीबी एटा देखि लेप्रोसी एटा फूड पॉइजनिंग नॉन ऑफ दिस। ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर टीबी। ओके ट्यूबरकुलोसिस बीसीजी वैक्सीन टा यूज करा जाए अगेंस्ट टीबी। ओके टीबी डिजीज अगेंस्ट ई वैक्सीन टा यूज करा जाए बीसीजी वैक्सीन टा। ओके ये जानिथिबो मते तमे। तापर क्वेश्चन नंबर 17, एड्स इज कैरेक्टराइज्ड बाय शार्प रिडक्शन इन नंबर ऑफ डेथ्स। ओके आउ थरे सेम क्वेश्चन ही देछि, ए टाइप रो क्वेश्चन तीन टा हेलाने देखो, सिटी फर्स्ट देथला जे कहा को फर्स्ट डिस्ट्रॉय करबो बोलि कि। ओके आउ गोटे सेकंड क्वेश्चन दिया आइथिला प्रिंसिपली इन्फेक्ट्स बोलिके, कहा को प्रिंसिपली इन्फेक्ट करिथाय बोलिके। ओके एटी कहा छि सर्प रिडक्शन, माने कहा को सर्प माने कोन माने हटात कमाई दबो। ओके तर नंबर को कमाई दबो तो सेटा कोन टी लिम्फोसाइट बोली पडिथिले, बट एटी ऑप्शन टी लिम्फोसाइट बोलिके नाही, टी सेल बोलिके अछि, तो डायरेक्ट लिख देबा हेल्पर टी सेल्स। आ सेटी हम पडिथिले हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स बोलिके। ओके देखो एटी कोन थिला हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स, ऑप्शन डी देखो क्वेश्चन नंबर 7 रो ऑप्शन डी हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स। सिटी कौन थिला फर्स्ट डिस्ट्रॉय करबाटा सिटी फर्स्ट स्टार्ट होतिला। ओके स्टार्ट्स डिस्ट्रॉयिंग बोली कोइ थिला एटी। आउ क्वेश्चन नंबर 8 रे देखो एटी प्रिंसिपली इन्फेक्ट्स बोली कोइ थिला। ओके आउ एटी कौन कोइ छै सर प्रेडिक्शन बोली कोइ छै, सर प्रेडिक्शन माने कोन जल्दी जल्दी तार नंबरटा कमी जइबो, कार नंबरटा कमी जइबो हेल्पर टी सेल्स। आंसरटा सेम सब थिरे। ओके ऑप्शनटा होछे हेल्पर टी सेल्स और टी लिम्फोसाइट्स मते थाई परे किबा टोटल डायरेक्ट आंसर मते थाई परे हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स बोली कि। ओके इट इज सिंपल दिहाई छी हेल्पर टी सेल्स बोली कि, सो ऑप्शन ए होछे करेक्ट आंसर। ओके तापर देखबा क्वेश्चन नंबर 18 देखो, सेल्स व्हिच फाइट अगेंस्ट डिजीज। ओके डिजीज आर डेस। ओके आम ब्लड रे दुटा सेल्स थाउछि, ओके डब्ल्यूबीसी आउ आरबीसी। ओके डब्ल्यूबीसी आउ आरबीसी या को तमे ओडिया रे कोन कहो लोहित रक्त कणिका आउ श्वेत रक्त कणिका बोली किया को कहा जाय ओडिया रे। ओके सो सेमानक भितरु डब्ल्यूबीसी ओके व्हाइट ब्लड सेल्स आउ रेड ब्लड सेल्स एबिलि कहा जाय, तबे दुटा सेल्स भितरु डिजीज अगेंस्ट किए फाइट करथाय सेटा होची ऑप्शन ए डब्ल्यूबीसी। एटा इंपोर्टेंट क्वेश्चन मन रखिथिबो। ओके डब्ल्यूबीसी और व्हाइट ब्लड सेल्स डिजीज अगेंस्ट रे फाइट करथाय आमर जो ब्लड रे अछि। ओके तापर देखा क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर व्हिच डिजीज इज नॉट क्योर्ड बाय ट्रिपल एंटीजन। ओके चारटा ऑप्शन दिया है छी, ई चारटा डिजीज को तुमको देखिया पड़िबो आउ सेथरु बाछिया पड़िबो जे ट्रिपल एंटीजन द्वारा को डिजीजटा क्योर्ड होई पारने। क्योर्ड माने कोन रोगटा कमुनि। ओके क्योर्ड माने कोन रोगरु मुक्ति पाइबाटा दैट आरोग्य होबाटा जो कुहा जाय। ओके तो ट्रिपल एंटीजन द्वारा को डिजीज रु हमको मुक्ति मिलबोनी, तो ऑप्शन ए टिटानस डायथेरिया तापर होपिंग कफ, ऑप्शन डी होची करेक्ट आंसर टाइफॉइड। ओके टाइफॉइड डिजीजटा ट्रिपल एंटीजन द्वारा क्योर्ड हो नथाय। ओके ऑप्शन डी होची करेक्ट आंसर। तापर क्वेश्चन नंबर 20 रो आउ रहिछि केतेक इंपोर्टेंट क्वेश्चन से जबो आमे नेक्स्ट वीडियो रे डिस्कस करबा। ओके इतपे 19 टा क्वेश्चन मन रखिथो इंपोर्टेंट क्वेश्चन माने सब जोटा कि एग्जाम रे आसबार संभावना थाउछि। सो ए वीडियो रेते कि जदि वीडियो किछ नलेज मिल पारला देन डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।